एंड्रॉइड सिस्टम का ऑप्शन को टैप करना है, ठीक है। अब इसके अगले पेज में आपको नीचे स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है। अब यहाँ पर आपको नीचे क्लियर कैश के ऊपर टैप करना है, तो आपके कैश के नंबर डेटा 0 हो जाता है, ठीक है। अब इससे अगला काम ये करना है, आपके फोन का जो स्पीकर होता है, स्पीकर को हल्के हाथ से साफ करना है। होता क्या है, स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मिट्टी जमा हो जाती है, जिसके कारण मोबाइल से आवाज नहीं आती है। अब आपको स्पीकर को हल्के हाथ से साफ करना है, ज्यादा ताकत या दबाव नहीं लगानी, ठीक है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं। मोबाइल फोन को सेट कर लो, अपने इसके बाद फिर सेटिंग पे यूज करना है। सबसे पहले सॉफ्टवेयर अपडेट करना है, यहाँ पर ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर अपडेट आपको लिखना है, नीचे आपको सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन आएगा, इसे टैप करना है। अब आपको यहाँ पर ये डाउनलोड एंड इंस्टॉल टैप करना है। आपको इस वाले पेज में कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल करना या फिर लोगो दिखाई देता है, तो इस ऑप्शन टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट करना है, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन को देखिए मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं ना, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए, सबसे ऊपर ये सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे ऑप्शन मिलता है फैक्ट्री डेटा रीसेट, इसे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में फैक्ट्री डेटा रीसेट का ये ऑप्शन दोबारा टैप करेंगे तो इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है उसका बैकअप ले लीजिए अपने फ़ोन में, और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये 2 काम